afternoon. Welcome to the third part of the chapter of lesson 4, that is metals and non-metals. Now in this third part we'll do reaction with acids in metals and non-metals, reaction with base in metals and non-metals, and then displacement reaction. First I'll read on page 49, then I'll explain you. Now let us see how metals and non-metals behave with acids. Now here is the table in which you have to do reaction. See, reaction with dilute hydrochloric acid, metal or non-metal. Now magnesium ribbon you will burn at room temperature, and with a dilute hydrochloric acid, then what you will find, children? 1 minute. Okay. Now at room temperature when you will burn, then what will happen? Magnesium chloride will be formed and hydrogen gas will be released. Like this way you can do all reaction. Turn page back. Is there a difference in the way metals and non-metals react with acid? Yes, there is difference. What could be the pop sound in some cases be due to when a burning matchstick is brought near the mouth of the test tube? See, whenever there is reaction of metal with any acid, whenever, then a gas is released, that gas is hydrogen, and it is released. मतलब वो कैसे बन के छूटता है, तो पॉपअप साउंड आएगा, पक करके पॉपअप साउंड आएगा. वेन एवर द हाइड्रोजन गैस इज रिलीज, पॉपअप साउंड इज देयर इन सम केसेस. बट ड्यू टू वेन अ बर्निंग मैचस्टिक इज ब्रॉट नियर द माउथ ऑफ द टेस्ट ट्यूब, यू मस्ट हैव फाउंड दैट नॉन मेटल्स जनरली वॉट हैपन्स, what metals react with acid and hydrogen gas is released with pop up sound. Now here is, I am having one reference book here, children. Here they have given very good example, I will show you. See, sodium, they have taken sodium plus hydrochloric acid, okay, will give sodium chloride plus hydrogen gas. Now again another metal you can take, iron plus sulfuric acid, it will give iron sulfide plus hydrogen gas. I will read this paragraph. See, all those metals which can displace hydrogen, displace matlab release karke from water and also displace it from acids, metals like sodium, iron, zinc and magnesium displace hydrogen from dilute hydrochloric acid, matlab jo zyada concentrated नहीं होता children, and dilute sulfuric acid forming their respective chlorides. Means whenever metals react with hydrogen they form chlorides, okay, their respective chlorides and sulfates are formed. As see, they have given, I have one reference book in that they have given example. Sodium plus hydrochloric acid gives, this arrow indicates gives, मतलब ये दोनों बन मिला के क्या बनता है, तो what will form? Sodium chloride plus hydrogen gas is released. Okay, this is one example. Another will take another example is iron plus sulfuric acid, another metal. This is dilute, this is concentrated, okay. Sulfuric acid gives iron sulfate. ये फॉर्म होता है जब मेटल डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड एसिड से
रिएक्ट करते हैं तो ऑलवेज हाइड्रोजन गैस फॉर्म होता है, इट इज फॉर्म बाय पॉपअप साउंड। ओके, सो यहाँ तक क्लियर आपको? आगे मैं पढ़ती हूँ। यू मस्ट हैव फाउंड दैट नॉन मेटल्स जनरली डू नॉट रिएक्ट विथ एसिड। जैसे मैंने बताया कि नॉन मेटल जो है जनरली एसिड के साथ भी रिएक्ट नहीं करते और बेस के साथ भी रिएक्ट नहीं करते, बट मेटल्स रिएक्ट विथ एसिड एंड प्रोड्यूस हाइड्रोजन गैस दैट बर्न्स विथ अ पॉपअप साउंड। नाउ यू मस्ट हैव नोटिस दैट कॉपर डज नॉट रिएक्ट विथ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड इवन ऑन हीटिंग। कॉपर जो है वो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ नहीं रिएक्ट करता क्योंकि वो डाइल्यूट है, वो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है क्योंकि वो कॉन्सेंट्रेटेड है। कॉन्सेंट्रेटेड मतलब ज्यादा स्ट्रॉन्ग और डाइल्यूट मतलब थोड़ा वीक एसिड। ओके, नाउ डाउन रिएक्शन विद बेस एक्टिविटी 4.7। मैं ये ब्लू बॉक्स रीड करती हूँ। Prepare a fresh solution of sodium hydroxide in a test tube by dissolving 3-4 pellets of it in 5 ml of water. 5 ml of water में dissolve करियो sodium hydroxide. Hydroxide base है ये सबको पता है children. So drop a piece of aluminium foil into it. उसमें aluminium foil डालो. Bring a burning matchstick near. उसके नजदीक burning matchstick लेके जाओ. Bring a burning matchstick near the mouth of the test tube. Observe carefully. तो क्या होगा? What does the pop sound indicate? जैसे कि आगे हमने पढ़ा कि जब भी pop sound आता है, that means के hydrogen gas release होता है. So hydrogen gas is released. Metals react with sodium hydroxide to produce hydrogen gas. Reaction of non-metals with base are complex. कॉम्प्लेक्स मतलब डिफिकल्ट है, नॉन मेटल्स बेस के साथ जनरली नहीं रिएक्ट होते। क्लियर चिल्ड्रन? सो रिएक्शन ऑफ एसिड एंड बेस विथ मेटल्स एंड नॉन मेटल इज क्लियर विथ यू चिल्ड्रन? नाउ दिस इज थर्ड थिंग, अगेन मैं ये एक्सप्लेन करती हूँ। देखो, मेटल जो है वो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो वो क्लोराइड फॉर्म करता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है। आयन जो है सल्फ्यूरिक एसिड जो थोड़ा कॉन्सेंट्रेटेड है उसके साथ फॉर्म होकर सल्फेट फॉर्म करता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है। जनरली नॉन मेटल्स एसिड और बेस के साथ रिएक्ट नहीं करते, कोई कोई एक्सेप्शनल करते, लेकिन बेस के साथ तो नॉन मेटल का रिएक्शन कॉम्प्लेक्स है, मीन्स वेरी डिफिकल्टी केस। क्लियर? नाउ हम लोग जाएंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पर चिल्ड्रन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, सी व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन चिल्ड्रन? डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, जैसे कि ये एक मेटल है, ये दूसरा मेटल है, उसको ये मेटल ने इसकी जगह लेके उसको डिस्प्लेस कर दिया तो यहाँ पे दूसरा एक फॉर्म होता है, दैट इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। पहले मैं पढ़ूंगी फिर आपको एक्सप्लेन करूंगी। सी, रिकॉल ऑल द एक्टिविटी ऑफ द रिएक्शन बिटवीन कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एंड आयन दैट यू परफॉर्म्ड इन क्लास 7। लेट अस ऑब्जर्व सम मोर रिएक्शंस ऑफ दैट काइंड। नाउ एक्टिविटी 4.8 मैं रीड करती हूँ। टेक 5 बीकर लेने हैं जिसका मेजर 100 ml होना चाहिए। टेक 500 ml बीकर एंड लेबल देम एज ए बी सी डी एंड ई। टेक अबाउट 50 ml ऑफ वाटर इन ईच बीकर। ये जो हर एक बीकर में 50 ml वाटर ले लो आप। टेक अबाउट 50 ml ऑफ वाटर इन ईच बीकर। अ टीस्पून ऑफ ईच सब्सटेंस इंडिकेटेड। हर एक में एक एक टीस्पून सब्सटेंस डालने हैं। कीप द बीकर अनडिस्टर्ब फॉर सम टाइम, रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन। मतलब देखो, ये 5 बीकर्स है, उसमें 5 डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटेंस डालने, क्या डालने वो हमको नीचे पता चल जाएगा। डाल के उसको स्टर करके थोड़ी देर के लिए रहने दो। ना बीकर ए कॉपर सल्फेट प्लस जिंक ग्रेन्यूल्स। बीकर ए में क्या है, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है और जिंक के छोटे छोटे पीसेस है, ग्रेन्यूल मतलब पीसेस।
बीकर बी में क्या है, कॉपर सल्फेट प्लस आयरन नेल, अगेन कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है और आयरन नेल मतलब आयरन की खिल्ली है उसमें, ओके। नाउ बीकर सी में क्या है, जिंक सल्फेट प्लस कॉपर टर्निंग है। बीकर डी में क्या है, आयरन सल्फेट प्लस कॉपर टर्निंग, आयरन सल्फेट सॉल्यूशन उसमें कॉपर के छोटे छोटे पीसीज है। बीकर ई में जिंक सल्फेट प्लस आयरन नेल, ओके। अभी देखो चिल्ड्रन, यू कैन सी इन दिस पिक्चर के बीकर ए और बी का क्या बोलते हैं कि चेंजेस दिखते हैं, बाकी थ्री बीकर में सी डी और ई में कोई चेंजेस नहीं दिखते। जैसा ए में है वैसा ही बी में, यू कैन सी चिल्ड्रन, सी ए एंड बी सॉल्यूशन कलर इज चेंज बट सी डी एंड ई आर एज इट इज, नो रिएक्शन हैज टेकन प्लेस। ऐसा क्यों है, आई विल एक्सप्लेन यू। आई एम रीडिंग दिस हियर। What changes do you observe in the various beakers? You have read that one metal displaces another metal from its compound in aqueous solution. In beaker A, zinc replaces copper from copper sulfate solution. मतलब देखो, जैसे मैंने यहाँ आपको बताया, ये copper sulfate solution है beaker A में. Solution मतलब liquid part. कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है, देन उसमें क्या डाला है, जिंक के पीसेस डाले हैं, ओके। और उसका रिएक्शन क्या बनता है, मतलब ये दोनों को मिक्स करके हमको क्या रिजल्ट मिलता है, तो क्या बनता है, जिंक सल्फेट प्लस कॉपर। जो आपको ये कलर चेंज दिखता है ना चिल्ड्रन, बीकर ए में देखो नीचे एकदम डाउन ब्राउन पीसेस हो गए हैं, कॉपर टर्न ब्राउन और इट इज सेटल्ड डाउन। सो नाउ आई विल एक्सप्लेन यू दैट कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है जो जिंक के साथ रिएक्ट होता है और वो जिंक की जगह ले लेता है। डिसप्लेस मीन्स टेकिंग प्लेस, डिसप्लेस मतलब वो जिंक क्या है, कॉपर की जगह ले लेता है और कॉपर को अलग कर देता है। सो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन प्लस जिंक विल गिव जिंक सल्फेट प्लस कॉपर, ओके। सो इसका क्या रूल है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का क्या रूल है, क्योंकि जिंक कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है इसीलिए वो उसकी जगह ले सकता है, राइट। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का ये रूल है कि अ मोर रिएक्टिव मेटल विल डिस्प्लेस अ लेस रिएक्टिव मेटल, बट अ लेस रिएक्टिव मेटल कैन नॉट डिस्प्लेस अ मोर रिएक्टिव मेटल। इसका मतलब ये इक्वेशन में ये हुआ कि जिंक जो है वो कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है इसीलिए जिंक कॉपर की जगह ले सकता है। डिस्प्लेस कर दिया जिंक ने इसके साथ रिएक्ट होके, तो क्या फॉर्म हुआ, जिंक सल्फेट फॉर्म हुआ और कॉपर को अलग कर दिया, ओके। नाउ इन बीकर बी सेकेंड इक्वेशन में क्या है, कॉपर सल्फेट प्लस आयरन नेल। नाउ कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन तो है प्लस आयरन नेल रिएक्ट हुआ, तो रिएक्शन क्या होगा, आयरन क्योंकि कॉपर से मोर रिएक्टिव है तो वो उसकी जगह ले लेगा, उसको डिस्प्लेस कर देगा और क्या फॉर्म करेगा, आयरन सल्फेट प्लस कॉपर। क्लियर चिल्ड्रन, दिस इज डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, मींस आयरन सल्फेट आयरन इज मोर रिएक्टिव देन कॉपर, सो इट कैन टेक प्लेस ऑफ कॉपर। सो रिएक्शन क्या फॉर्म होगा, आयरन सल्फेट प्लस कॉपर। नाउ थर्ड बीकर में, बीकर थ्री में आयरन सल्फेट प्लस कॉपर टर्निंग। अभी इसमें क्या है, आयरन जो है आयरन सल्फेट प्लस कॉपर, नो रिएक्शन। क्यों नो रिएक्शन, क्योंकि कॉपर जो है वो आयरन से लेस रिएक्टिव है इसीलिए वो कोई रिएक्शन ही नहीं करेगा, इसीलिए ये जो बीकर है उसमें कोई चेंज नहीं होता। बीकर सी में नो चेंजेस दे,
वाई? बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया कि मोर रिएक्टिव कैन टेक प्लेस ऑफ लेस रिएक्टिव मेटल, बट लेस रिएक्टिव मेटल कैन नॉट टेक प्लेस ऑफ मोर रिएक्टिव मेटल. ओके चिल्ड्रन, नाउ फर्दर आई विल एक्सप्लेन यू इन नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. थैंक यू.